क्या आपको पता है एरोप्लेन में थर्मामीटर ले जाना क्यों मना है? चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। दरअसल थर्मामीटर में मर्क्यूरी यानी कि पारा होता है जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है और ये एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा शत्रु होता है। मर्क्यूरी का सिर्फ एक बूंद कई टन वजन वाले एल्यूमिनियम को पूरी तरह से नष्ट कर सकता है, क्योंकि मर्क्यूरी एल्यूमिनियम में गिरते ही उसे तुरंत गलाना शुरू कर देता है। और मैं आपको बता दूं कि एरोप्लेन का मैक्सिमम बॉडी पार्ट्स एल्यूमिनियम का बना होता है। ऐसे में यदि ट्रेवल के दौरान थर्मामीटर गलती से ही टूट जाए तो पूरा का पूरा एरोप्लेन ही नष्ट हो सकता है। वैसे ये पुराने जमाने का थर्मामीटर था जिसे एरोप्लेन में ले जाना मना था, लेकिन आज के समय में डिजिटल थर्मामीटर का यूज किया जाता है जिसे एरोप्लेन में ले जाना मना नहीं है।